बच्चों को 1 क्लास से लेकर 4 क्लास तक इंग्लिश कैसे सिखाएं, उसी का पैटर्न आज मैं बोर्ड पर दिया हूँ। इसे पेरेंट्स जो अभिभावक हैं अपने छोटे छोटे बच्चों को कैसे इंग्लिश शुरू करें, 1 क्लास के लिए क्या क्या चैप्टर दिया हुआ है उसको हम लोग फॉलो करना होगा। और जैसे जैसे मैंने क्लास 2 क्लास 3 क्लास और 4 क्लास तक मैंने इसको मेंशन करने का कोशिश किया हूँ। जो इंग्लिश बहुत ही डिफ़िकल्ट लैंग्वेज जो लगता है और गार्जियन जो होते हैं बहुत ही अपसेट हो जाते हैं कि क्या करें, लड़का मेरा इंग्लिश सीख नहीं पाता है। तो आज मैं इसी चीज़ को आप लोग के गार्जियन के सामने में मैंने इसे पैटर्न को तैयार किया हूँ। इसे सभी पेरेंट्स ज़रूर देखें और इंग्लिश को स्ट्रॉन्ग बनाने का सही तरीका मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। जो बच्चों की नंबर 1 है, जब बच्चों की तुलना किसी से मत कीजिए और उसके मिस्टेक पर डांटिए मत और इंग्लिश को डर मत बनाइए। छोटे छोटे वर्ड घर में बच्चों के साथ बोले, कम, गो, फास्ट, हैवी, टेक इट। तो ऐसे ही छोटे छोटे वर्ड को घर में बोलते रहिए, गुड ऐसे करके। और बच्चों को 10 लाइन रोज़ किताब पढ़ाया कीजिए और बच्चों को प्रशंसा कीजिए कि वाह तुमने बहुत अच्छा पढ़ाई की हो, और ऐसे ही पढ़ते रहो। और मैंने यहाँ पर एक और नोट लिखा है कि इंग्लिश एक सब्जेक्ट ही नहीं है, यह आने वाले समय में बच्चों का एक फ्यूचर है। तो इसे फ्यूचर को ठीक करने के लिए मैंने यहाँ फॉर 1 क्लास से लेकर और 4 क्लास तक मैंने एक चैप्टर दिया हूँ। इस चैप्टर को आप गार्जियन अपने बच्चों से इसे करवाएं एवं जहाँ पर भी वो पढ़ते हों उनको ये चीज़ करने का बोलिए, ताकि बच्चा आपका ये सब चीज़ जो दिया हूँ वो ठीक हो जाए। और मुझे आशा है कि इस वीडियो से आपको बहुत हेल्पफुल हो और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब